इस पतंगे को देखिए, पंखों में शीशे जैसे पारदर्शी निशान। नाम है एरेसा कॉन्फिनिस। एक दुर्लभ लेकिन खतरनाक मौत। पहचान है काले शरीर पर पीले धब्बे और चमकते ट्रांसपेरेंट विंग्स। इसके अंडे अक्सर हिबिस्कस जैसे पौधों पर मिलते हैं और लार्वा उसके पत्तियों को चुपचाप चट कर जाते हैं। इसका छद्मावरण बहुत जबरदस्त है, इस वजह से शिकारी इसे पकड़ नहीं पाते। ऐसे ही रहस्यमयी जीवों की जानकारी के लिए ऑर्डस्कोप हिंदी को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और कमेंट में बताएं कि क्या कभी आपने ऐसा पारदर्शी पतंगा देखा है।